डिश दिखा रहा हूँ जिसे हम कुछ भी बना सकते हैं। उसका नाम है जेंगा ब्लॉक्स। ब्लॉक है और मैं एक जगह विलन का घर बना रहा हूँ। ये विलन का घर है और ये पार्टी ऑफिस है। Superheroes, help me, help you. Robot, jump, jump. No, I cannot do it. You can do it. Try to jump. Okay. Yeah, I do it. Where is the villain? Oh, superhero. हाँ? गोल्डन का? तुमने इस गोल्डन कार को क्यों उधर रखा था? क्योंकि मैं उसको बेचकर अमीर बन सकता था, मुझे बहुत पैसे मिल सकते। लेकिन तुम ऐसे करके भी कमाई कर सकते हो। देखो, सुनो कि वो मांगे जाकर कुछ खरीदोगे, जब हम जाते वापसी में तो तुम हमारे साथ जाया करो शॉपिंग करने के लिए, वहाँ से चीजें लाया करो। उसके बाद दुकान में भेज दिया करो, तो ऐसे करके तुम पैसे कमा सकते हो, फिर उनको भी दे सकते हो, फिर उनको भी तसल्ली हो जाती। हाँ, लेकिन मुझे तो किसी को भेजना है। अच्छा, लेकिन तुम ऐसे ही पैसे कमाओ। वैसे ये भी कोई बुरा तरीका नहीं है, इसी तरीके से करते हैं। लेकिन तुम तो रोबोट हो, तुम्हें क्यों चाहिए ये सारी चीजें, पैसे? रोबोट तो खाता पीता तो नहीं है ना? नहीं खाता पीता, लेकिन जो मेरे मालिक है और मेरा दोस्त है, मेरा दोस्त भी रोबोट है और मेरे मालिक इंसान, तो उनने हम दोनों को बनाया। इसलिए मुझे खाने की ज़रूरत है, पैसे की ज़रूरत है। तो जो मैंने तुम्हें तरीका बताया वो उसी तरीके से करो ना। ओके, अब हम दोनों दोस्त हैं। हम दोनों हैं। अब मेरी तरफ देख, तो आपने देखा दोस्तों कि कैसे सुपर हीरो ने विलन को समझा दिया, वो भी बिना हमारे बात के सही समझ जा दिया। तो आप भी हीरो जैसे बनना चाहेंगे? तो आप हीरो जैसे बने, पढ़े लिखे और बड़े होकर साइंटिस्ट बने और रोबोट बने। और अगर घर बनाना है तो मेटल का बनाओ, पेड़ मत काटो, पेड़ लगाओ ढेर सारे, और हेल्दी फ्रूट्स खाओ। थैंक यू।